अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल है आप सब लोगों के? उम्मीद करती हूँ इंशाल्लाह आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए वीडियो जिसमें फ्रिज ऑर्गेनाइज कैसे करते हैं वो बताऊँगी। तो ये देखें, ये ऊपर फ्रिज में फ्रूट्स रखे हुए हैं, इस तरह चीज़ें, और ये फ्रोज़न चीज़ें नीचे रखी हुई हैं बना कर, रोल्स, समोसियाँ और इस तरह की चीज़ें, कबाब वगैरह। ये देखें, ये पराठे वगैरह नीचे बना के रखे हुए हैं, फ्रीज़ किए हुए हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। ये देखिए, इस तरह चीज़ें रखी हुई हैं सारी। दूध के कैन्स हैं साइड पे रखे हुए, और जूस वगैरह इस तरह रखे हुए हैं, फ्रूट वगैरह पैक करके रखे हुए हैं। ये देखिए, और ये है मीट साइड, चिकन, कीमा वगैरह, और ये सारा जो गोश्त है वो सारा एक साइड पर रखा हुआ है। ये देखें, मेरे नीचे चीज़ें बनी हुई रखी हुई हैं। साइड में ये चीज़ें रखी हुई हैं, पराठे वगैरह, वफ़ल्स, चॉकलेट्स वगैरह, और ये इस तरह की चीज़ें रखी हुई हैं। वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे नई वीडियो के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।